जय श्री राम दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। तो आज मेरी गुड़िया को कोल्ड हो गया है, तो मैंने उसके लिए बनाई है बेसन की लापसी, जिसके लिए मैंने कढ़ाई में थोड़ा सा घी गरम किया और फिर बेसन को अच्छी तरह से हम भून लेंगे। इसके बाद हम जैसे ही बेसन भुन जाएगा तो हम इसमें पानी डालेंगे। हम इसमें 4 गुना पानी डालेंगे और इसको अच्छी तरह से चम्मच को अच्छी तरह से चलाएंगे। उसके बाद हम इसमें खांड या चीनी जो भी हो वो डाल सकते हैं। और जैसे ये थोड़ा पक जाए तो उसके बाद हम इसमें कोई भी अपने ड्राई फ्रूट सीड्स कुछ भी डाल सकते हैं। मैंने इसमें सीड्स डाले हैं। तो बनकर तैयार है हमारी बेसन की लापसी। थैंक यू।